आज अहमद फराज की एक और गज़ल लेकर हाजिर हुआ हूँ। तुझसे मिलकर तो ये लगता है ए अजनबी दोस्त, तुझसे मिलकर तो ये लगता है कि ए अजनबी दोस्त, तू मेरी पहली मोहब्बत थी मेरी आखिरी दोस्त। लोग हर बात का अफसाना बना देते हैं, तो ये दुनिया है मेरी जान कई दुश्मन कई दोस्त। तेरी कामत से भी लिपटी है अमर बेल कोई, मेरी चाहत को भी दुनिया की नज़र खा गई दोस्त। अब भी आए हो तो एहसान तुम्हारा लेकिन, अब भी आए हो तो एहसान तुम्हारा लेकिन, वो कयामत जो गुज़रनी थी गुज़र भी गई दोस्त। तेरे लहजे की थकन में तेरा दिल शामिल है, ऐसा लगता है कि जुदाई की घड़ी आ गई दोस्त। बारिश संग का मौसम है मेरे शहर में, तू तू ये शीशे सा बदन लेके कहाँ आ गई दोस्त। मैं उसे अहद शिकन कैसे समझ लूँ जिसने आखिरी ख़त में लिखा था फ़कत आपकी दोस्त। तुझसे मिलकर तो ये लगता है कि अजनबी दोस्त, तू मेरी पहली मोहब्बत थी मेरी आखिरी दोस्त। तुझसे मिलकर यही लगता है, तू कल तक अजनबी था लेकिन आज मेरा दोस्त, मैं तुझे दोस्त कहता हूँ कि तू ही मेरी पहली मोहब्बत थी और तू ही मेरा आखिरी दोस्त। अब तेरे बाद मेरी अब कोई दोस्ती नहीं होने वाली, मेरा कोई दोस्त नहीं होने वाला, मेरी कोई मोहब्बत नहीं होने वाली, तू ही मेरी पहली मोहब्बत थी ए मेरी आखिरी दोस्त। तुम जो दोस्ती के नाते से भी हमारी आखिरी हुई और मेरी पहली मोहब्बत थी जो आखिरी होगी। तुझसे मिलकर तो ये लगता है कि अजनबी दोस्त, तू मेरी पहली मोहब्बत थी मेरी आखिरी दोस्त। लोग हर बात का अफसाना बना देते हैं, तो ये दुनिया है मेरी जान कई दुश्मन कई दोस्त। भाई इन अफसानों को दिल पे नहीं लेते, बुरा नहीं मानते, ये दुनिया है, इनका काम ही यही है। इसमें कुछ लोग हमारे दोस्त भी हैं, कुछ दुश्मन भी हैं, तो ये अफसाने बनते रहते हैं, इसे दिल पे लेने की ज़रूरत नहीं है। लोग हर बात का अफसाना बना देते हैं, तो ये दुनिया है मेरी जान कई दुश्मन कई दोस्त। तेरी कामत से भी लिपटी है अमर बेल कोई, मेरी चाहत को भी दुनिया की नज़र खा गई दोस्त। अमर बेल तो आप जानते हैं एक पौधा होता है, लत की मानिंद वो किसी पेड़ से लिपट करके वो बढ़ता रहता है, वो उसकी लतें जो है वो बढ़ती रहती हैं। उसमें ना पत्ते होते हैं ना फूल ना फल, लेकिन वो जिस पेड़ से लिपट जाए ना, उस पेड़ का सारी नमी वो चूस लेता है, चूस लेती है वो लत, और वो हरी भरी रहती है हमेशा, वो हमेशा ज़िंदा रहती है। लेकिन वो पूर्ण पेड़ सूख जाती है जिससे वो लिपटी हुई रहती है, अमर बेल की यही खूबी है। तेरी कामत, वो जो तेरा स्टेचर था, जो तेरा कदो कामत, तेरा जो पैकर था, उससे भी लगता है कोई अमर बेल लिपट गई। मैं तुझसे कई दिनों बाद में मिला हूँ, कई बरसों के बाद मैं तुमसे मिला हूँ, देख रहा हूँ तेरी कामत में वो बात नहीं रही, बल्कि तेरी कामत को जैसे कोई अमर बेल लिपट करके बिल्कुल खोखला कर चुकी है, कोई उसे बिल्कुल अंदर से उसे उसकी सारी नमी जो है वो किसी ने चूस ली है अमर बेल की मानिन। तो तेरी कामत से भी लिपटी है कोई अमर बेल कोई, मेरी चाहत को भी दुनिया की नज़र खा गई दोस्त। और मेरी चाहत में भी जो कशिश थी तुम्हारे लिए, जो मेरे दिल में चाहत थी, जो शौक़ था, जो मोहब्बत थी, वो भी उसी तरह दुनिया की नज़र शायद लग गई, वो भी कम हो गई, बिल्कुल ख़त्म हो गई। जैसे तेरी कामत में वो बात नहीं रही, तेरी कामत भी घट गई है, ख़त्म हो गई है, उसी तरह मेरी चाहत भी को भी दुनिया की नज़र लग गई और ये भी ख़त्म हो गई, वो बाकी नहीं रही। तो तेरी कामत से भी लिपटी है अमर बेल कोई, मेरी चाहत को भी दुनिया की नज़र खा गई दोस्त। अब भी आए हो तो एहसान तुम्हारा लेकिन, वो कयामत जो गुज़रनी थी गुज़र भी गई दोस्त। एक अरसे के बाद आए हो तुम हमारी ज़िंदगी में, पलट आए हो, बड़ा एहसान है तुम्हारा। तुम जो छोड़ के गए थे तो मैं तो बिल्कुल तन्हा हो गया था, अच्छा हुआ तुम आ गए। लेकिन वो जो कयामत तुमसे बिछड़ते वक्त हम पे गुजरी थी, वो तो गुज़र गई ना, वो तो अब फिर से वो वापस तो आने से रहा, वो कयामत का इजाला तो होने से रहा, वो कयामत जो गुज़रनी थी वो गुज़र गई, अब आ गए, ठीक है, एहसान है तुम्हारा। अब भी आए हो तो एहसान तुम्हारा लेकिन, वो कयामत जो गुज़रनी थी गुज़र भी गई दोस्त। तेरे लहजे की थकन में तेरा दिल शामिल है, तेरा लहजा बता रहा है कि तू हमारे साथ ताल्लुकात से तू थक चुकी है अब, तो वो लहजे की थकन बता। और तो जब तुम थकन का इजहार करो तो उसमें तुम्हारा दिल भी शामिल है, जज्बात भी शामिल है तुम्हारे, यूं ही ज़बानी बात नहीं है ये। तेरे लहजे की थकन में तेरा दिल शामिल है, ऐसा लगता है कि जुदाई की घड़ी आ गई दोस्त। अब जब कोई एक या फिर दोनों थक चुके हैं एक दूसरे से, तो एक ही रास्ता बचता है कि दोनों रास्ते अलग कर ले। तेरे लहजे की थकन में तेरा दिल शामिल है, ऐसा लगता है कि जो जुदाई की घड़ी आ गई दोस्त। बारिश संग का मौसम है मेरे शहर में, तो
तू ये शीशे सब बदल ले के कहाँ आ गई दोस्त। तुझे पता है मेरे शहर में अभी एक मौसम चल रहा है, संग बारी का पत्थर बरसाने का मौसम चल रहा है। जो भी शीशे का बदन नज़र आता उस पर लोग पत्थर बरसाते, तुम्हें मालूम नहीं है हमारे शहर में इन दिनों यही मौसम चला हुआ है। और तू ये शीशे सब बदन ले के कहाँ आ गई दोस्त, तू ये मोहब्बत वाला दिल ले करके तू कहाँ आ गई इस संग बारी वाले मौसम में। तुझे कोई पूछने वाला नहीं है, जाहिर है शीशे का बदन लेकर आई हो तो भाई तू टूटना होगा, तुम्हें भी पत्थर लगेंगे, तुम्हें भी टूटना होगा। बारिश संग का मौसम है मेरे शहर में, तो तू ये शीशे का बदन लेके कहाँ आ गई दोस्त। मैं उसे अहद शिकन कैसे समझ लूँ कि जिसने, मैं उसे वादा खिलाफ कैसे समझ लूँ, वादा तोड़ने वाला मैं कैसे, अहद शिकन वादा तोड़ देने वाला मैं उसे कैसे समझ लूँ। आखिरी ख़त में ये लिखा था फ़कत आपकी दोस्त, जिस जब उस आखिरी ख़त उसका मुझे मिला था उसमें ये लिखा हुआ था फ़कत आपकी दोस्त, मैं उसे वादा शिकन कैसे समझूँ, मैं कैसे कह दूँ कि उसने अहद वफा तोड़ दिया हूँ, मैं उसे अहद शिकन कैसे समझ लूँ जिसने आखिरी ख़त में लिखा था फ़कत आपकी दोस्त। अहमद फराज़ की गज़ल पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, और अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलते फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।